अरे सुन बिल्लू, मैंने नया स्मार्ट फ्रिज खरीदा है, बोलता भी है। वाह, क्या बोलता है तेरा फ्रिज? आज सुबह बोला फेकूराम दूध खत्म हो गया। मैं बोला ठीक है, शाम को ले आऊंगा। और पेट्रोल भी खत्म हो गया क्योंकि तुमने मोटर में रखी बोतल वही भूल गए। फिर तूने क्या किया? मैंने गुस्से में बोला बहुत बोलता है तू। तो फ्रिज बोला तो ठंड रखो और चुप रहो। भाई, अब तो तेरा फ्रिज भी तेरी बीवी जैसा जवाब देने लगा।